धनी राम चात्रिक की कविता करते हैं विसाखी का मेला। विसाखी का मेला, पहले कविता चंगी तरह समझ लो। धनी राम चात्रिक की कविता विसाखी का मेला विच कवि ने विसाखी के मेले की विसाखी दी मेले का नजारा पेश किया है, जो कि बड़ी सादगी ते सरलता दे नाल बयान किया है। हुणे वन मक क्वेश्चन नोट करो, विसाखी दे मेले नूं केड़ी भावना नाल बयान किया है, केड़ी भावना नाल, शानो शौकत नाल, सरल ते सादगी नाल। नोट करो बेटे ऑप्शंस, विसाखी दे मेले ਵਿੱਚ ਜੋ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਵੀ ਨੇ, ਲੇਖਕ ਵਰਡ ਨਹੀਂ ਯੂਜ ਕਰਦੇ। ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ ਲੇਖਕ ਹੈ, ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਹੈ, ਕਵੀ ਹੈ, ਨਾਵਲਕਾਰ ਹੈ, ਕਵੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਵਨ ਮਾਰਕ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ ਦੀ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀ ਕਿਸ ਵਜੋਂ ਹੈ? ਕਵੀ ਵਜੋਂ। ਉਸ ਦੀਆਂ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀ ਝਲਕਦਾ ਹੈ? ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਚ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਦੱਸ ਸਕਦਾ? ਘਰ ਦਾ ਪਿਆਰ, ਘਰ ਦਾ ਪਿਆਰ, ਯੈਸ ਬੇਟੇ, ਸਮਾਜਿਕ ਕੁਰੀਤੀਆਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ, ਪੰਜਾਬੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਝਲਕਦਾ ਉਹਦੀਆਂ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਮੁੱਖ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਡੁੱਲ ਡੁੱਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਜੇ ਕੀ ਡੁੱਲ ਡੁੱਲ ਪੈਂਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਕਿਸ ਦੀਆਂ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ? ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੀਆਂ, ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ ਦੀਆਂ ਕਿ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ? ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ ਦੀਆਂ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਚੋਂ ਕੀ ਡੁੱਲ ਡੁੱਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ? ਪੰਜਾਬੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਸਰਲਤਾ ਤੇ ਸਾਦਗੀ ਨਾਲ। ਕਿਵੇਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਮੇਲੇ ਨੂੰ? ਸਰਲਤਾ ਤੇ ਸਾਦਗੀ। ਕਵੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ। ਨੈਕਸਟ, ਪਹਿਲੇ ਪੂਰੀ ਕਵਿਤਾ ਸਮਝੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਮੇਲੇ ਸਮੇਂ ਮੌਸਮ, ਫਸਲਾਂ, ਫਲਾਂ, ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਆਦਿ ਬਾਰੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਜੇ ਚਾਰੇ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜਾਣ ਮੀਨ ਫੋਕਸ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਕੀ ਕੁਝ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ? ਮੌਸਮ ਨੋਟ ਕਰੋ, ਮੌਸਮ, ਫਸਲਾਂ, ਫਲਾਂ ਤੇ ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ, ਫਲਾਂ ਤੇ ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ, ਤੇ ਨੁਹਾਰ ਮੀਨਸ ਰੂਪ, ਨਿਖਰਦਾ ਹੋਇਆ ਰੂਪ, ਰੰਗ ਰੂਪ। ਔਰ ਲਾਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਦੈਨ ਸਮਾਂ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮੌਸਮ ਵੀ ਹੈ। ਮੇਲੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਵੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੌਸਮ ਵੀ। ਕਵੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਣਕ ਦੀ ਫਸਲ ਪੱਕ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਪਹਿਲੇ ਸਮਝ ਲਓ ਫਿਰ ਵਨ ਮਾਰਕ ਕੁਸ਼ਚਨ ਬੋਲਣੇ। ਵਿਸਾਖ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਕਿਹੜੀ ਫਸਲ ਪੱਕ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਕਣਕ ਦੀ ਫਸਲ। ਕਿਹੜੀ ਫਸਲ ਕਿਹੜੇ ਮਹੀਨੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਵਿਸਾਖ ਦੇ ਮਹੀਨੇ। ਤੇ ਅੰਬਾਂ ਤੇ ਕੀ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਬੂਰ ਕਿਹੜੀ ਫਸਲ ਤੇ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਪੈਂਦਾ ਹੈ? ਅੰਬਾਂ ਤੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਫਲਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਤੀ, ਅੰਬਾਂ ਤੇ ਕੀ ਪੈਂਦਾ ਬੇਟੇ? ਬੂਰ। ਜਦੋਂ ਅੰਬਾਂ ਤੇ ਬੂਰ ਪੈਂਦਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਪੰਛੀ ਆ ਕੇ ਚਹਿਕਦਾ, ਕੋਈ ਦੱਸ ਸਕਦਾ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਰਿਜੇਸ਼, ਦੇਖੋ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ। ਕੋਇਲ ਆ ਕੇ ਚਹਿਕਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅੰਬਾਂ ਤੇ ਕੀ ਪੈਂਦਾ? ਬੂਰ ਪੈਂਦਾ। ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ ਖਿੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਕਿਹੜੇ ਫੁੱਲ ਖਿੜਦੇ ਹਨ? ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ। ਬੇਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੇਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਬੇਰਾਂ ਨਾਲ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ, ਯੈਸ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਵਿਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੇਰੀ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੇਰ ਮੀਨਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਕਵਿਤਾ ਬੋਲ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਪੱਕ ਗਈਆਂ ਕਣਕਾਂ ਲੁਕਾਠ ਰਸਿਆ,
ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸ ਭਰ ਗਿਆ? ਲੁਕਾਠ ਵਿੱਚ। ਲੁਕਾਠ ਫਲ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਖੁਮਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਉਵੇਂ ਲੁਕਾਠ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਯੈਲੋ ਕਲਰ ਦਾ, ਪੀਲੇ ਕਲਰ ਦੇ ਲੁਕਾਠ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਰਸ ਨਾਲ ਭਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮਿੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਕਿੰਨਾ ਵਿੱਚ ਰਸ ਭਰ ਜਾਂਦਾ? ਲੁਕਾਠ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਸਾਰ ਸਮਝਿਓ। ਬੂਰ ਪਿਆ ਅੰਬਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਬ ਹੱਸਿਆ, ਗੁਲਾਬ ਵੀ ਖਿੜ ਪਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੂਰ ਪੈ ਗਿਆ, ਅੰਬਾਂ ਨੂੰ ਬੂਰ ਪੈਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਅੰਬ ਪੱਕ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ। ਬਾਗਾਂ ਉੱਤੇ ਰੰਗ ਫੇਰਿਆ ਬਹਾਰ ਨੇ। ਹੁਣ ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਬਾਗਾਂ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਮੌਸਮ ਆ ਗਿਆ? ਬਹਾਰ ਦਾ ਮੌਸਮ। ਜਦੋਂ ਬਹਾਰ ਦਾ ਮੌਸਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਖਿੜ ਉੱਠਦੇ ਹਨ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੌਣ ਖਿੜਦਾ ਹੈ? ਹੁਣੇ ਦੱਸਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਹੜਾ ਖਿੜਦਾ ਫੁੱਲ? ਗੁਲਾਬ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਦੋਂ ਖਿੜਦੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ? ਕਿਹੜਾ ਮੌਸਮ ਆਉਣ ਤੇ? ਕਿਹੜਾ ਮੌਸਮ ਆਉਣ ਤੇ? ਬਰਸਾਤ ਦਾ ਮੌਸਮ ਆਉਣ ਤੇ, ਬਹਾਰ ਦਾ ਮੌਸਮ ਆਉਣ ਤੇ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਬੇਰੀਆਂ ਲਿਫਾਈਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਦੇ ਭਾਰ ਨੇ। ਲਿਫਾਈਆਂ ਮੀਨਸ ਝੁੱਕ ਗਈਆਂ। ਲਿਫਾਈਆਂ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਵਨ ਮਾਰਕ ਕੁਐਸਚਨ ਆਣੇ ਆ। ਲਿਫਾਈਆਂ ਤੋਂ ਕੀ ਭਾਵ ਹੈ? ਉੱਠਣਾ, ਝੁਕਣਾ, ਡਿੱਗਣਾ, ਡਿੱਗਣਾ ਜਾਂ ਸੁੱਟਣਾ, ਝੁਕਣਾ ਚੱਜੇ ਨਾਲ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਣੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਆਨਸਰ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਆ ਬੇਟੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਵਿਤਾ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੋਇਆ, ਲਿਫਾਈਆਂ ਤੇ ਲਿਫ ਕੇ ਦੋਹਰਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਮੀਨ ਝੁੱਕ ਜਾਣਾ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਪੁੰਗਰੀਆਂ ਵੱਲਾਂ ਵੇਲਾਂ ਰੁੱਖੀ ਚੜੀਆਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੇਲਾਂ ਸੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੁੱਖਾਂ ਤੇ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੀ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ? ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਪੁੰਗਰ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ, ਨੈਕਸਟ ਬੇਟੇ ਫੁੱਲਾਂ ਹੇਠੋਂ ਫਲਾਂ ਨੇ ਪਰੋਈਆਂ ਲੜੀਆਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਆਉਂਦਾ? ਵੇਲਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਵੇਲਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ? ਫੁੱਲ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ? ਫਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਡੋਡੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨਾ ਵੇਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਫਿਰ ਡੋਡੀਆਂ 'ਚ ਫੁੱਲ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਲ। ਕਹਿੰਦਾ ਫੁੱਲਾਂ ਹੇਠੋਂ ਫਲਾਂ ਨੇ ਪਰੋਈਆਂ ਲੜੀਆਂ, ਲੜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਭਰ ਗਏ ਨੇ। ਵੇਲਾਂ ਕਦੇ ਨਾ ਭਰ ਗਈਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲ, ਫਲਾਂ ਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਲੱਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਭਰ ਗਈਆਂ। ਸਾਈ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਜਗ ਤੇ ਸਵੱਲੀ ਏ। ਸਾਈ ਕਿਸ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ? ਸਾਈ ਰੱਬ ਦੀ, ਰੱਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ। ਨਿਗਾਹ ਮੀਨਸ ਨਜ਼ਰ। ਸਵੱਲੀ ਦਾ ਕੀ ਭਾਵ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਚਲੋ ਸਵੱਲੀ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਲਿਖੋ। ਸਵੱਲੀ ਮੀਨਸ ਸੋਹਣੀ, ਮਿਹਰਬਾਨ, ਯਸ ਵਿੱਚ ਭੈੜੀ, ਬੋਲੋ ਬੇਟੇ ਕਿ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਕੀ ਹੋਏਗੀ? ਚੰਗੀ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨ। ਸਵੱਲੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸ ਅਗੇਤਰ ਲਾ ਕੇ, ਸ ਅਗੇਤਰ ਲਾ ਕੇ। ਸਵੱਲੀ ਮੀਨ ਸ ਦਾ ਭਾਵ ਹੁੰਦਾ ਚੰਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਸਪੁੱਤਰ ਚੰਗਾ ਪੁੱਤਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਸਰੂਪ ਚੰਗਾ ਰੂਪ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵੱਲੀ ਚੰਗੀ, ਮਿਹਰ ਵਾਲੀ। ਨਿਗਾਹ ਕਿਹਦੀ ਹੈ? ਕਿਹਦੀ ਹੈ ਮਿਹਰ ਵਾਲੀ? ਰੱਬ ਦੀ। ਸਾਈ ਤੋਂ ਭਾਵ, ਸਾਈ ਤੋਂ ਭਾਵ ਰੱਬ, ਪਰਮਾਤਮਾ। ਅੱਛਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਹਦੇ ਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ? ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਾਦਰ ਦਾ ਜਲਵਾ ਕਿਹਦੇ ਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ? ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ। ਕਾਦਰ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ? ਪਰਮਾਤਮਾ। ਤੇ ਕਾਦਰ ਦੇ ਜਲਵੇ ਕਿੱਥੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ? ਸਾਨੂੰ ਕੁਦਰਤ ਤੋਂ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਨਿਹਾਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਿਆ ਕੁਦਰਤ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸੰਗ ਅਸੀਂ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਬਿਤਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸੰਗ ਸਾਨੂੰ, ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸੰਗ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਬਿਤਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਚੱਲ ਨੀ ਪ੍ਰੇਮੀਏ ਵਿਸਾਖੀ ਚੱਲੀਏ, ਕਿਹਨੂੰ ਸੰਬੋਧਿਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਵੀ? ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਵੀ ਕਿਸ ਨੂੰ ਮੇਲੇ ਚੱਲਣ ਲਈ ਕਹਿੰਦਾ? ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ। ਚੱਲ ਨੀ ਪ੍ਰੇਮੀਏ ਕਿਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਵਿਤਾ ਸੰਬੋਧਿਤ ਹੈ? ਪ੍ਰੇਮੀ ਦੇ, ਪ੍ਰੇਮਿਕਾ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ। ਚੱਲ ਨੀ ਪ੍ਰੇਮੀਏ ਮੇਲੇ ਚੱਲੀਏ। ਕਵੀ ਨੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਵਿਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਲੇ ਦੀ ਰੌਣਕ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਸੈਕਿੰਡ ਪੈਰਾ, ਫਸਟ ਪੈਰਾ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ? ਫਸਟ ਪੈਰੇ ਚ ਕਾਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੀ, ਕੋਈ ਦੱਸ ਸਕਦਾ? ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ? ਮੌਸਮ ਦਾ, ਦੈਨ ਬਾਗਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਦਾ, ਸਮੇਂ ਦਾ, ਤੇ ਫਲਾਂ ਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ, ਤੇ ਕੁਦਰਤ ਦੀ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਿਹਰ ਭਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ
परमात्मा की नजर सवली चाहिए। इसे तरह दुनिया के जो परमात्मा की नज़र साढ़े ते चंगी है, मेहरबान है, तो असी दुखा तकलीफा तो बचा कर सकते हैं। कह देंगे है ना, किसी की नज़र नहीं लगनी चाहिए। वह कहते परमात्मा की नज़र सवली चाहिए है, बंद की थोड़ी नज़र लगती है। कई बार इदा के वहम भरम साढ़े समाज में फैले हुए हैं कि जो किसी दुख तकलीफ आता ना तो की कहते हैं, इनू तो नज़र ही लग गई। की कहने बेटे, इनू तो नज़र ही लग, पर जो कोई सियाना की कहता फिर आके नहीं, रब की नज़र सवली चाहिए है, बंदियां दी थोड़ी नज़र लगती है। यही कहने है ना, सेम है कि कुदरत ते भी किदी नज़र सवली है, रब की नज़र सवली है, जिस करके कुदरत है जड़ी वो अपने नज़ारियां दे नाल लोकां नू मोह लैंदी है। नेक्स्ट बेटे, सैकेंड पैरा, हुण विसाखी दे मेले ते कौन कौन आंदा है? दूर दूर थों वंजारे आए ने। वंजारे मीन्स व्यापार करने वाले, सौदागर, व्यापारी। दूर दूर तो कौन आया विसाखी के मेले? सौदागर, व्यापारी लोग व्यापार करने लिए आते हैं। जिथे मेला होंगे ना उत्थे किन्ने दिन ये व्यापार चलते रहते, थां थां ते उन्होंने दुकाना हट्टियां सजाइया होंदिया ने कि जेडे लोग मेला देखने आन वो खरीदो फरोखत तो जरूर करन, अपने बच्चों के लिए खरीददारी जरूर करते हैं। सोने सोने कुंजा ते फिते ले आए ने। कुंजा ते फिते दा मीनिंग लिखो, कुंजा ते फिते, हाँ, लेस जड़ी दुपट्टिया नू लगती है, ठीक है, सूटा नू लगती है, दुपट्टिया उपर लगन वाली किनारियां कुंजा भी उन्हां नू क्या है। वैसे कुंजा पंछी हुंदे ने, ठीक है, कुंजा पंछी नू कहने, पर इत्थे की है, इत्थे की है, लेस जड़ी लगती है उन्हों दुपट्टिया ते किनारी, किनारी कह सकते हैं। अगे गजरिया ते वंगा दा ना अंत कोई, कहिंदा चूड़ियां, वंगा, गजरे, गजरे मीन्स हुंदे वड्डे वड्डे कड़े जिहदे विच हरियाणवी डिजाइन दे भी हुंदे ने, राजस्थानी डिजाइन दे भी हुंदे ने, बीट्स वाले, मोतियां वाले गजरे, गजरे हुंदे आ, गजरे की हुंदे आ मोटी चूड़ी, वंग, मोटी वंग, ओ साइडां ते गजरे पा लैंदियां ने, औरतां ते सेंटर च की पांदियां ने, बेंगल्स, चूड़ियां, हार शिंगार करने वाली औरतां। तुसी देखते हो सावन दे महीने, सावन दे महीने जदों तियां दा त्यौहार आंदा है ना, तियां दा त्यौहार हुण पिछे जे निकल के गया, सावन दा महीना हुणे, हुण भादो दा महीना चढ़िया, ते सावन दे महीने जदों तीज दा त्यौहार आंदा ना, नव व्याहियां मुटियारां, पेके घर दियां नौजवान कुड़ियां सब रल मिल के पिंगा झूटदियां, हार शिंगार करदियां, चूड़ियां, गजरे, ठीक है, पिंगा पाउंदियां, किकली पाउंदियां, अपने दिलां दियां गल्लां सांझियां करदियां ने। मंडी झूठे गहनियां दी लगी हुई है, झूठे गहने मीन्स, यस, हुण इन्ना महंगाई दा जमाना है, सोने दे गहनियां दी थोड़ी मंडी लगेगी, सोने दे गहने पा के करना की है, अपने आप नूं खतरे च पाण वाली गल है, इन्ना तां लुट कसुट दा जमाना है, क्योंकि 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 भुख मरी है, महंगाई ने इन्ना लक तोड़ के रख दिता, जिन्हां ने कोल पैसा नहीं है, बेरोजगारी कारण, भ्रिष्टाचार कारण, केड़ा रस्ता लोकां ने अपना लिया, लुट कसुट दा राह जांदियां नहीं, चेना वालियां लुटियां जांदियां, ते गहना की पाना है सोने का किसी ने, फिर की पाके गुजारा करदे ने अपनी सैटिस्फैक्शन लई, झूठे गहने, आर्टिफिशियल ज्वेलरी, ठीक है, बनावटी, इहनू पंजाबी च की कहांगे, बनावटी गहनियां दी मंडी लगी हुई है, झूठे तो भाव है बनावटी। नेक्स्ट, नकली भी कह सकते हो, नकली, असली नहीं, नकली, हुण असली दा विरोधी शब्द, ठीक है। दैन हट्टियां हजारा हलवाइयां ने लाइया ने, हट्टियां किहदियां लगिया होईयां, हलवाइयां दियां, काहदियां हुंदियां, हलवाई काहदियां हट्टियां लांदे ने, जे कुछ मठियाई दियां, और खास करके विसाखी दे त्यौहार ते किहड़ी बनदी है, जलेबी बनदी है। चलो नेक्स्ट, सैकड़े सुगातां नाले होर आईयां ने, अणगिनत सुगातां होर, तोहफे, तोहफियां दा लैण लई होर अणगिनत चीजां वेचण वाले वालिआं ने अपनियां दुकानां सजाईआं होईआं हन, अणगिनत चीजां वाले, हट्टी हट्टी शौकीआं दी भीड़ खली है, खली मीन्स, खली मीन्स लगी हुई है, खड़ी हुई है भीड़, हर दुकान ते,
हर दुकान ते लोकां दी भीड़ लगी हुई है। हट्टी हट्टी मीन्स हट्टी हट्टी मीन दुकान दुकान ते जड़ी मर्जी दुकान देख लो, मेले दी हर दुकान ते लोकां दी रौनक है, लोकां दी भीड़ है। वन मा कुछ नोट करो, चलनी प्रेमीए विसाखी चलीए, अपने प्रेमिया नू, प्रेमिया तो भाव है अपने दोस्तां नू, अपने साथियां नू, अपने हानियां नू। कवि कहिंदा है कि आओ सारे मेला देखण चलीए, क्योंकि विसाखी दे मेले दी रौनक सारे मेलिया तो सब तो मेलिया तो न्यारी है। केड़े मेले दी रौनक? विसाखी दे मेले। लास्ट पैरा, पूरी कविता समझ आ गई ना तो जड़ा मर्जी वन मा क्वेश्चन आ जाए। इस करके मैं पूरी कविता समझाती तुहानू। थाई थाई खेडां ते पंगूड़े आए ने हुण बच्चों का मन परचावे लई। हुण बच्चों ने तो अपनी चीजा देखनिया कि उन्हां दा इंजॉयमेंट किवें होना, उन्हां दा मन परचावा मेले विच किवें होना। उन्होंने तो झूले लैने हैं, ठीक है, झूटे लैने हैं। कहिंदे थां थां ते तरह तरह दीआं खेडां खड़ाईआं जा रहीआं ने, अखाड़े बज्जे होए ने, पंगूड़े लगे होए ने जिथे कि बच्चे आके पंगूड़े। नैक्सट, जोगियां मदारियां तमाशे लाए ने, ते जिहड़े जोगी ते मदारी ने उन्होंने लोगों का मन खुश करने लई तरह तरह के जादू दिखा रहे ने, तमाशे दिखा रहे ने मेले दे विच, विसाखी के मेले दे विच, जिथे तरह तरह दीआं खेडां खड़ाईआं जा रहीआं बच्चों का मन परचावा करने लई। बच्चे पंगूड़े ते झूटे लै रहे ने, झूले लै रहे ने, उत्थे जोगियां ते मदारियां ने तरह तरह के तमाशे करके लोगों का मन परचावा किया है। किहड़े मेले च बटे? विसाखी के मेले विच। नैक्सट, वंजली अलगोजा काटो तुंबा वजदे, किहड़े किहड़े साज वजदे हुए सुनाई देंदे ने, किहड़े किहड़े साजां दा जिक्र आया है? वंजली बंसरी तुंबी, तुंबे ते जिहड़ा ना ओ वारस दी हीज गा के सुनांदे, मिर्जा गा के सुनांदे ने। अलगोजे पठवार दे आए साज, पठवार दे इलाके दे, अते काटो काटो इस तरह करके बजांदे ने, ठीक है। जे चारे अंदर जिक्र आए तो उपरोक्त सारे ही, केड़े साजा दा जिक्र आया? अलगोजे ते काटो, वंजली ते तुंबा, तो उपरोक्त सारे ही, ठीक है। नैक्सट, छिंज विच सूरे पहलवान गजदे, छिंज दे विच अखाड़े दे विच जिहड़े कि कुश्ती करन दे चाहवान ने ना, वो पहलवान है जिहड़े लोकां दा मन परचावा करन दे लई कुश्तियां कर करके दिखांदे हन, बड़का मारदे ने मैदान विच। घुलण वाले पहलवान मीन जिहड़े घुलदे ने आपस विच कुश्ती करदे ने, कि लोगों का मन परचावा करन दे लई कुश्तियां करदे। इकट्ठा होके आया रोला सारे जग दा, इंज लगदा सारे संसार दा इकट्ठ है जिहड़ा रौनक लाउण लई इत्थे आ गया है। किथे? विसाखी दे मेले विच भीड़ विच मोढ़े नाल मोढ़ा वजदा, इन्नी ज्यादा रौनक है, इन्नी ज्यादा भीड़ है, धक्कन धक्का इदां हो रहा कि मोढ़े नाल मोढ़ा वज रहा है। मोढ़े नाल मोढ़ा वजना मीन बहुत ज्यादा भीड़ होनी, पैर रखन दी जगह ना होनी, तिल सुटन दी जगह ना होनी। कोहां विच मेले ने जमीन मल्ली है, किन्नी जगह च मेला लग रहा? कोहां तक, दूर दूर तक। कोहां दा मतलब है दूर दूर तक, दो दो किलोमीटर तक, लगभग 2 किलोमीटर दे फासले तक की लग्या होया बेटे? मेला सजिया होया। चलनी प्रेमीए विसाखी चलीए, अपने साथियों नू, अपने प्रेमियों नू, अपने दोस्तों नू इहदे लई आवाज दित्ती जा रही है, विसाखी दे मेले दा आनंद मानन लई, विसाखी दे मेले दीआं रौनकां देखण लई। क्लीयर बेटे? हुण आपां वन मार क्वेश्चन कर लईए बेटे, नोट करो। विसाखी दा मेला कविता विच, हुण तुसीं सब ने आंसर बोले हन, सारी कविता तुहानूं समझ आ गई। किहड़े महीने दा जिक्र है बेटे? विसाख, सावन दे महीने दा, हाड़ दे महीने दा, जेठ दे महीने दा, विसाख दे महीने दा जिक्र है। विसाखी दे मेले दे नाम तो ही पता लग गया विसाख दा महीना। विसाख दा महीना अंग्रेजी है कि देसी? चलो ये देसी महीने दा नाम है विसाख। अगे, कट्ठा होके आया रोला सारे जग दा, ये काव्य सत्र किस कविता विचों है? किस कविता विचों है?
विसाखी का मेला, मैं पंजाबी, बोलो बेटे मान पंजाबी दा जा नवी पुरानी तहजीब। विसाखी का मेला तुम तो पता ही है कि दो ही कवितावां पढ़िया, समा ते विसाखी का मेला, इत्थे तो कोई कंफ्यूजन हो ही नहीं सकती। छिंज विच कौन गजदे ने, खिडारी, बच्चे, दौड़ाक, पहलवान। छिंज विच कौन करदे ने कोल, पहलवान। ठीक है, जे पहलवान वर्ड भी नहीं आया तो इन्हां विचों कोई भी नहीं। ठीक है, नेक्स्ट, तमाशे किन्ना ने लाए ने, पहलवाना ने, पहलवाना ने, देन हटवानिया ने, मदारिया ने, मदारिया ने, ते जे आ जे उड़ा ऑप्शन जोगिया ने, ऐड़ा ऑप्शन मदारिया ने, ते ससा ऑप्शन चाहे उड़ा ते ऐड़ा दोवें ही, उड़ा ते ऐड़ा दोवें, इस तरह भी आ सकदा। ठीक है, जे उड़ा ते इड़ी चाहे जोगी ते मदारी, उड़ा ते इड़ी दोवें ही। कुंजा, गजरे, झूठे गहने, फिते मेले विच कौन वेच रहे हैं, पंजारे, कौन वेच रहे ने, पर दुकाना किन्ने लाइया ने, हलवाइया ने, हट्टिया सजाइया ने। जे आजे दुकानदार वेच रहे है, वंजारे वेच रहे है, बोलो बेटे लोग वेच रहे है, कौन वेच रहे है, कुंजा ते फिते, वंजारे आए ने, झूठे गहने लाके भी वंजारे आए ने, ते हट्टिया किन्ना ने पाइया ने, हलवाइया ने, कादिया हट्टिया पाइया, मठियाई दिया। विसाखी का मेला कितों तक फैलिया होया है, कोहां तक, मीलां तक, कोहां तक, बोलो बेटे शहर तक, कोहां तक। विसाखी के मेले समय केड़ा फुल हसिया है, गुलाब का फुल, चमेली का, गेंदे का, कमल का के गुलाब का। विसाखी के मेले विच किसनू बूर पिया जापता है, अंबा नू बूर पिया जापता है। क्लियर है बेटे, नेक्स्ट क्वेश्चन, वेला किधर नू चढ़न लग पईआं हन, वेला किधर नू चढ़न लग पईआं, टाणियां वल, रुखां वल, वेला किधर नू चढ़न लग पईआं ने, वेला चढ़दियां ने, वेला किधर नू चढ़दियां ने, ते केड़ियां टाणियां लिफदियां ने, बेरां दियां टाणियां लिफदियां ने, ਉਹ ਭਾਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਾ, ਲੱਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਬੇਰਾਂ ਨਾਲ, ਤੇ ਉਹ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਬੇਰਾਂ ਦੇ ਭਾਰ ਨਾਲ ਕੌਣ ਲਿਫ ਗਿਆ ਹੈ, ਬੇਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਲਿਫ ਗਈਆਂ ਹਨ। ਬੇਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਕਿਉਂ ਲਿਫ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਬੇਰਾਂ ਦੇ ਭਾਰ ਨਾਲ, ਬੇਰਾਂ ਦੇ ਲੱਦਣ ਕਰਕੇ। ਨੈਕਸਟ, ਕਿਹੜੀ ਬਹਾਰ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਹਾਰ ਦਾ ਮੌਸਮ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਸੰਤ, बसंत दे बहार। पहला बसंत आती है, फिर विसाखी आती, बसंत फरवरी विच आती है, सावन तो हुण महीना निकलिया विसाखी तो बाद। बहार दा मौसम आंदा है तो विसाखी आती है, तो अंबा नू बूर कदों पैंदा, बहार दे मौसम, ते बहार दा मौसम कदों आंदा, फरवरी विच। जदों कविता पढ़ी है बसंत कविता, ककरां ने लुट पुट नंग कर छड्डे रुक, हो गए निहाल अज पुंगर के डालियां। कदों निहाल हो गए, जदों बहार दा मौसम आया, जदों बहार दा मौसम आया। बहार दा मौसम केड़ी रुत्त नू कहंदे ने, केड़ी रुत्त नू, गर्मी दी, सर्दी दी, बसंत रुत्त, बसंत रुत्त। नोट करो, बहार दा मौसम केड़ी रुत्त नू कहा गया है, गर्मी दी, वर्खा दी, बसंत दी रुत्त के सर्दी दी रुत्त। बसंत दी रुत्त नू बहार दा मौसम कहंदे हन। नेक्स्ट, साईं दी निगाह किस ते सवली है, किस ते सवली है, दुनिया ते, साईं दी नगर जग ते सवली है, जग वर्ड आया है, जग मीन दुनिया, फुलां ते, फलां ते, जग ते, किस ते सवली है, जग ते सवली है। नोट करो बच्चे, झूठे गहनियां तो की भाव है, असली गहने, बोलो बेटे बाहरों आए गहने जा नकली गहने, बनावटी गहने जा बनावटी गहने, बनावटी, झूठे गहने तो भाव बनावटी गहने।
नेक्स्ट, मोटे नाल मोटा वजना मुहावरे का की अर्थ है? बहुत रोला पाना, बहुत भीड़ होना, कावारोली होनी, बहुत भीड़ होना। मोटे नाल मोटा वजना मुहावरे का की अर्थ है? बहुत रौनक होना, बहुत भीड़ होना, बहुत रोला होना, या कावारोली पैनी? बहुत भीड़ होना। मोटे नाल मोटा वजना बहुत भीड़ होना। नेक्स्ट, नौजवान किसनु मेले चलने लई कहिंदा है? नौजवान किसनु मेले चलने लई कहिंदा? प्रेमिका नु। ठीक है बच्चे, हुण इह लैसन तुसीं चंगी तरह कल दी क्लास च फिर आपां विसाखी दा मेला रिवाइज करांगे। हुण आपां गल करदे हां विरोधी शब्द दी असाइनमेंट। नोट करो बेटे, विरोधी शब्द दी असाइनमेंट लिखो बच्चे। विछोड़ा शब्द दा, विछोड़ा शब्द दा लिखो बेटे, विछोड़ा शब्द दा केड़ा विरोधी अर्थ नहीं है? लिखो बेटे, विछोड़ा शब्द दा केड़ा विरोधी शब्द नहीं है? नहीं वर्ड बोलिया मैं। उड़ा ऑप्शन, वसल एड़ा ऑप्शन, मिलाप ईडी ऑप्शन, दुराडे सस्सा ऑप्शन, मेल केड़ा विरोधी अर्थ नहीं है? यस, केड़ा विरोधी अर्थ नहीं है? विरोधी अर्थ दसना मीनिंग नहीं। करेक्ट ऑप्शन इज दराडे। विछोड़ा दा ऑपोजिट मिलाप, विछोड़ा दा ऑपोजिट वसल। वसल दा मीनिंग ही हुंदा मिलाप। वसल दा मीनिंग समझ आना चाहिए। ये तुसी कविता पढ़ी हुई है उद्दम करी जरूर विच, वसला उरे मुकाम ना कोई, वो चाल पे नित रहंदे। ठीक है, वसल मीन्स मिलाप तो बिना, प्राप्ति तो बिना, मंजिल दी प्राप्ति तो बिना इंसान चलता ही रहंदा है। समा कविता विच भी पढ़िया होया, वसलो उरे मुकाम ना कोई, चाल पे नित रहंदे। वसल मीन्स मिलाप तो बिना, प्राप्ति तो बिना, टीचे तो बिना आना की है? दुराडे। दुराडे एदा विरोधी थोड़ी है। इत्थे विरोधी अर्थ पुछया कि केड़ा नहीं है, मीनिंग नहीं पुछया। बड़ा सोच समझ के आंसर करेक्ट चूज करना पैना। अगला बेटे, प्रगट शब्द दा, प्रगट शब्द दा विरोधी अर्थ चुनो, विरोधी अर्थ चुनो। प्रगट शब्द दा विरोधी अर्थ चुनो। उड़ा भाग, संगना एड़ा भाग, सामने ईड़ी भाग, गुप्त सस्सा भाग, कोई भी नहीं। गुप्त का ऑपोजिट की होंगे बेटे? प्रगट। गुप्त का ऑपोजिट तुसी की करते हो? प्रगट। नेक्स्ट, केड़े शब्द दा, ध्यान नाल सुनियो, केड़े शब्द दा विरोधी लिंग नहीं हुंदा? हुणे क्वेश्चन नोट करने वाला है, केड़े शब्द दा विरोधी लिंग नहीं हुंदा? उड़ा ऑप्शन तेली, उड़ा ऑप्शन तेली विरोधी लिंग नहीं हुंदा। एड़ा ऑप्शन पैन, इड़ी ऑप्शन हार, ससा ऑप्शन, ससा ऑप्शन है जमात। किस किस शब्द का विरोधी लिंग नहीं हुंदा? जमात। वेरी गुड, अपा लिंग बदल किया, जमात आ स्त्री लिंग है तो स्त्री लिंग ही रहना। हार दा की होएगा? माला। हार दा लिंग बदलो की हुंदा? माला, ऑपोजिट हो गया। और तेली दा की हो गया?
तेलन भैन का की हो गया भरा, फिर किस वर्ड का स्त्री लिंग नहीं है जा कोई भी लिंग नहीं है, केड़ा वर्ड होएगा जमात। ठीक है बच्चे, बाकी कल दी क्लास से रिवाइज करांगे। थैंक यू सो मच।